हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो देखिए, अंडरस्टैंडिंग साइमल्टेनियस इलेक्शन, तो एक साथ क्या होता है इलेक्शन देखते हैं। ऑन सितंबर द यूनियन गवर्नमेंट नोटिफाइड द फॉर्मेशन ऑफ द सिक्स मेंबर पैनल टू एग्जामिन द टू मेक रिकमेंडेशंस फॉर होल्डिंग साइमल्टेनियस इलेक्शन इन द लोकसभा, स्टेट असेंबलीज एंड लोकल बॉडीज। फॉर दिस पर्पज द पैनल हैज बीन इंटरेस्टेड विद द टास्क ऑफ प्रपोजिंग स्पेशल अमेंडमेंट्स टू द कॉन्स्टिट्यूशन and any other legal changes necessary to enable simultaneous election. The panel also has given its opinion on whether the purpose amendments shall require the absence assent of half of the state assembly as stipulated in Article 368. तो यहाँ पे क्या इसके लिए half of the states assemblies का यहाँ पे हमें assent चाहिए Article 368 में जो बताया गया है? तो देखिए, on October 25 the panel has and had an interaction with the Law Commission to discuss the roadmap to synchronize parliamentary and assembly election by 2029. Election ek saath ho. Demand for simultaneous election. Kya demand kyu hai? The first four general election involved simultaneous election in the Lok Sabha and the state assemblies. It was possible then as the Congress was in power both at the nation and the state level. The bifurcation of election happened due to the advancing of Lok Sabha elections by the Congress, which after suffering a split in 1969 was looking to secure a majority of its own. Riding on the popularist appeal of the former Prime Minister Indira Gandhi, as of now Lok Sabha election coincide with the assembly election in four states, namely Andhra Pradesh, Odisha, Arunachal Pradesh and Sikkim. The proposal to hold simultaneous election has been pushed by the BJP since it came in power in 2014. After the Niti Aayog backed the proposal in 2017, it was mentioned next year in then President Ramnath Kovind's address to joint session of Parliament. He asked parties to have sustained debate on the subject of holding simultaneous election. The Law Commission also released draft report on August 30, 2018, examining the legal constitutional aspect related to the proposal. Prime Minister Narendra Modi reiterated the need to hold simultaneous election in his Independence Day speech in 2019. Most recently, the proposal received support in Law Commission report, which is reportedly exploring the feasibility of the common electoral roll. The case for common election. The following arguments are being pushed in favor of holding simultaneous election. First. Kya hai pehla? Holding separate election incur massive recurring expenditure for the state and the central government. In case of simultaneous election, there would be only one electoral roll for all election, and the government would need the service of security forces and civilian official only once. This would save public money and human resources that can be put to the other public cause. तो यहाँ पे पैसा बचाने की सिंपल सी बात पहली यहाँ पे ये बात कर दी गई है. अब देखिए सेकंड रीजन क्या है. ये सेकंड है, अ डेंस इलेक्टोरल साइकिल इन्वॉल्व प्रोलॉन्ग डिप्लॉयमेंट ऑफ द सिक्योरिटी एंड पुलिस फोर्स ऑन इलेक्शन ड्यूटी, दस पोजिंग अ कंसर्न फॉर नेशनल सिक्योरिटी एंड मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर. द एडमिनिस्ट्रेशन कम्स अंडर स्ट्रेन ड्यू टू मास स्केल ट्रांसफर ऑफ द ऑफिशियल विद इन द स्टेट्स, आइदर बाय द गवर्नमेंट लुकिंग फॉर द प्लेबल ऑफिसर्स इन द की पोजिशन और बाय द ऑर्डर ऑफ द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया. Once code of conduct comes into force, high-ranking officials from other states are also deputed as observers in the poll-bound state. There is a climate of political uncertainty, wherein officials remain perpetual in election mode. तो यहाँ पे आप साफ बताए जा रहे हैं, देखिए पहला तो हो गया पैसा, पैसा यहाँ पे ह्यूमन रिसोर्स की बात हो रही है, ठीक है, और स्ट्रेन जो स्टेट के ऊपर पड़ता है. थर्ड रीजन क्या है, यहाँ पे थर्ड रीजन देखते हैं. होल्डिंग सेपरेट इलेक्शंस कम इन अ वे ऑफ डेवलपमेंट एज द इन्फोर्समेंट ऑफ द कोड ऑफ कंडक्ट फॉर अ लॉन्ग पीरियड लीड्स टू अ स्टॉपेज ऑफ ऑनगोइंग डेवलपमेंट वर्क. नो न्यू प्रोजेक्ट्स कैन बी स्टार्टेड ड्यूरिंग दिस पीरियड एंड इवन ऑन गोइंग प्रोजेक्ट सफर फ्रॉम इनर्शिया. लुकिंग टू रीप द इलेक्टोरल डिविडेंड्स, द पार्टीज इन पॉलिटिकल पावर invariably indulge in populist scheme and do not commit to long-term investment in primary sector. This happened frequently, burdening
द स्टेट एक्सचेकर। तो यहाँ पे थर्ड यहाँ पे बताया जा रहा है जो ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स है वो तो एक ढंग से नहीं चलते और नए प्रोजेक्ट्स भी ढंग से नहीं आते। शॉर्ट टर्म व्यू लेके पार्टी चलती है 5 ईयर्स का, लॉन्ग टर्म व्यू 15-20 ईयर्स का कोई पार्टी लेके ही नहीं चलती है, क्योंकि उनको तो पता है 5 साल में रिजल्ट दिखाना है, तो लॉन्ग टर्म व्यू वाली चीजें नहीं होती है। फोर्थ, साइमल्टेनियस इलेक्शन वुड लेसन द रोल ऑफ मनी इन इलेक्शन एज कैंपेन फाइनेंस ऑफ पार्टीज वुड कम डाउन। द मॉनिटरिंग ऑफ इलेक्शन एक्सपेंडिचर बाय द इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया विल ऑल्सो बिकम मोर इफेक्टिव ड्यू टू कॉन्क्रीटेड कॉन्क्रीटेड एफर्ट्स एट द नेशनल लेवल। फिफ्थ, यहाँ पे ये फोर्थ हो गया, मतलब यहाँ पे इलेक्शन कमीशन अच्छे से ध्यान दे पाएगा। फिफ्थ, यहाँ पे फिफ्थ है आपका। गिवन द इंक्रीजिंग रोल ऑफ डिविसिव पॉलिसी पॉलिटिक्स फॉर इलेक्टोरल गेन्स, द वन नेशन वन इलेक्शन प्लान वुड हेल्प इन रिड्यूसिंग द परनीशियस रोल ऑफ रीजनलिज्म, कास्टिज्म एंड कम्युनलिज्म इन मोबिलाइजिंग इलेक्टोरेट्स। इट वुड हेल्प इन ब्रिंगिंग इशूज फ्रॉम ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस ऑन द इलेक्टोरल एजेंडा। एंड फाइनली इट इज बींग आर्ग्यूड टू हैव हैविंग टू मैनी इलेक्शंस क्रिएट्स अ सेंस ऑफ फटीग अमंग इलेक्टोरेट्स। वोटर टर्नआउट एट अ नेशनल लेवल हैज स्टैग्नेंट इन रिसेंट इलेक्शंस। तो यहाँ पे साफ बोला जा रहा है कि एक तो आपके वोटर्स बार बार इलेक्शन होने से वोट देने नहीं जाते, पहली बात तो ये, और दूसरी बात यहाँ पे ये बताई जा रही है कि अगर एक ही इलेक्शन होगा तो रीजनल इशू तो रहेंगे ठीक है, पर आपके नेशनल इशू जो होंगे जो बड़े, क्या होते हैं रीजनल इशू, वो आपस की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाती है, पर नेशनल इशू के ऊपर ध्यान देंगे तभी इंडिया का डेवलपमेंट होगा, तो उसके ऊपर ज़्यादा ध्यान आएगा। ऐसे कौन कौन से आर्ग्यूमेंट्स है जो अगेंस्ट है साइमल्टेनियस इलेक्शन के? देर आर आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द साइमल्टेनियस इलेक्शन। फर्स्ट क्या है, द सेंटर्स इनिशिएटिव इज बींग व्यूड एज बींग एंटी एंटी थेटिकल टू द फेडरल स्पिरिट। तो यहाँ पे फेडरिज्म को कह रहे हैं कि इससे खतरा है, ये फर्स्ट हो गया। फेडरल फेडरल स्पिरिट एज देर हैज बीन वाइडर कंसल्टेशन विथ कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट स्पेशली द वन दैट आर बींग रूल्ड बाय नॉन बीजेपी पार्टीज। सेकेंड सेकेंड इनका क्या कहना है, होल्डिंग साइमल्टेनियस इलेक्शन वुड मोस्टली लाइक पुश लोकल एंड रीजनल इशू टू द पेरीफेरी। देर वुड बी अ नेशनल कॉन्स्टिट्यूएंसी फिनोमिना फेवरिंग पॉलिटी वाइड पार्टीज ड्यू टू देयर कंपेरेटिव एडवांटेजेस इन टर्म्स ऑफ देयर क्लेम टू बेटर सेव नेशन इंटरेस्ट, नेशनल सिक्योरिटी, नेशनल यूनिटी रेदर देन रीजनल पार्टी हु विल बी साइडलाइन ऑन फोकसिंग ऑन नैरो। यहाँ पे वही नेशनल सिक्योरिटी अगर ज़्यादा फोकस होगा तो आपका लोकल इशू आएगा ही नहीं, लोकल प्रॉब्लम्स बने रहेंगे। पेरोकियल इशू, साइमल्टेनियस इलेक्शन इन अ फेडरल पॉलिटी वुड इंसेंटिवाइज रीजनल डिसकंटेंट। थर्ड, एज फार एज कॉस्ट सेविंग इज कंसर्न, होल्डिंग साइमल्टेनियस इलेक्शन वुड रिक्वायर लार्ज स्केल परचेस ऑफ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स ईवीएम्स एंड दी वोटर वेरीफाइबल पेपर ऑडिट ट्रायल मशीन्स वीवीपैट। मोर एवर बाईएनियल इलेक्शंस टू लेजिस्लेटिव काउंसिल, राज्यसभा एंड बाई इलेक्शंस वुड बी स्टिल बी हेल्ड, कॉस्टिंग मनी एंड रिसोर्सेज। तो बोला जा रहा है कि ईवीएम मशीन फिर खरीदने पड़ेंगे एक साथ हर जगह इतने लगाने के लिए, और उसके बाद भी आपके राज्यसभा के और लेजिस्लेटिव काउंसिल के लिए इलेक्शन तो होने ही है। फोर्थ, फ्रिक्वेंट इलेक्शंस रेदर देन सैगिंग द इंथुजियाज्म ऑफ वोटर कीप देम इन थर्स्ट एज एविडेंट इन द कंपेरेटिवली हाई परसेंटेज ऑफ वोटिंग इन स्टेट एंड लोकल इलेक्शन। फ्रिक्वेंसी ऑफ इलेक्शंस एट डिफरेंट लेयर्स ऑल्सो हेल्प्स इन इंक्रीजिंग अकाउंटेबिलिटी एज इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव एंड देयर पार्टीज रिमेन इन देयर टू। तो फोर्थ ये बताया जा रहा है कि भाई बार बार अकाउंटेबल लोग खड़े होंगे, तो एक बार हो गया तो 5 साल के लिए छुट्टी, फिर कोई इलेक्शन नहीं तो उसके बाद देखो तुम कुछ भी मजे लो लोगों के, तो वो तो छुट्टी है, पर ऐसे बार बार तुमको अकाउंटेबल खड़ा होना पड़ेगा बीच बीच में। लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल इशूज क्या है, इवन इफ प्रपोजल टू होल्ड साइमल्टेनियस इलेक्शन वर टू बी अडॉप्टेड इन प्रिंसिपल इट वुड रिक्वायर अ कॉम्प्लेक्स एंड लेंथी लीगल प्रोसेस टू इम्प्लीमेंट। फर्स्ट, एटलीस्ट 5 आर्टिकल्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन शैल नीड अमेंडमेंट। दीज आर्टिकल्स आर आर्टिकल 83 क्लॉज 2, आर्टिकल 85 क्लॉज 2 एंड रिलेट रिस्पेक्टिवली टू द ड्यूरेशन एंड डिसोल्यूशन ऑफ लोकसभा। ऑल्सो ऑन लेजिस्लेटिव एजेंडा वुड बी आर्टिकल्स 172 क्लॉज 1 एंड 174 क्लॉज 2 विच प्रोवाइड्स द ड्यूरेशन ऑफ डिसोल्यूशन ऑफ स्टेट असेंबलीज। आर्टिकल 85 क्लॉज 1, आर्टिकल 174 क्लॉज 2 अलाउज प्रेसिडेंट एंड गवर्नर टू डिसॉल्व लोकसभा एंड विधानसभा बिफोर द कंप्लीशन ऑफ देयर टेन्योर
of 5 years under the circumstances mentioned in the Constitution. Article 83, Clause 2 allows the tenure of the Lok Sabha to be extended for 1 year at a time in the case of emergency being proclaimed under Article 352. Article 172, Clause 1 makes a similar provision for State Assembly. This provision would need to be repealed. As of now, after the passage of anti-defection law enshrined in the 10th Schedule, 52nd Amendment Act 1985, and the later the Supreme Court judgment S.R. Bommai case 1994, followed by the High Court judgment in Rameshwar Prasad 2006, the decision to dissolve the Vidhan Sabha and impose a precedent rule under Article 356 is subject to judicial review. The court can review the assembly and restore the government if it does not find a ground of the president's rule to be constitutionally valid, as has happened in the recent year in the case of Nagaland, Uttarakhand, Arunachal Pradesh. Moreover, such amendments need not only two-third majority of support both House of the Parliament, but also the rectification of at least half of the state legislation under Article 368. Currently, no party has even simple majority in Raj Sabha, while the state have different parties in power, many of which are not in favor of such amendments. It would also be much more complex and difficult to link general election with local bodies election. This is because local government is a state subject, 7th schedule. So local government jo hai aapka wo state subject hai, ye dhyan rakhiye. And all the state legislature have passed separate Panchayati Raj and Municipal Acts fixing the tenure of these bodies 5 years as per the Article 243E, 243U respectively. Since 28 states have their own specific acts, it would require changes in 56 sects of the legal provision. तो इतने सारे अमेंडमेंट करने पड़ेंगे क्या ये बहुत अच्छा मतलब आराम से हो जाएगा? बिल्कुल आराम से नहीं हो रहा. व्हाट नेक्स्ट? गिवन द कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द इशू, लाइकली फोकस इज गोइंग टू बी हाउ लोकसभा एंड असेंबली इलेक्शन कैन बी हेल्ड साइमल्टेनियस. इवन फॉर दैट मल्टीपल अमेंडमेंट्स वुड बी रिक्वायर्ड सिंस द प्रपोजल इन्वॉल्व सेंट्रल स्टेट रिलेशन. जुडिशियल रिव्यू ऑफ द अमेंडमेंट एक्ट शैल बी अ मेजर ब्लॉक. व्हाट सीम्स doable is to make an attempt to club as many assembly elections as possible to be held together or with the Lok Sabha election in one go and hope the verdict favor formation of a stable government. Even for realizing this, there is need for wide consultation across parties and constituent states. काफी बड़ा आर्टिकल था. अब देखते हैं इसमें इम्पोर्टेंट क्या. इम्पोर्टेंट तो भाई पूरा आर्टिकल ही है, ऐसा तो कुछ छोड़ सकते नहीं है इसमें. फिर भी चलो देखा जाए क्या है. सबसे पहले साइमल्टेनियस इलेक्शन, ठीक है. क्या है साइमल्टेनियस इलेक्शन? साइमल्टेनियस इलेक्शन साफ बोल रहे हैं आपको कहाँ पर होना है कि लोकसभा का एक साथ करो और उसके साथ स्टेट असेंबलीज, लोकसभा और स्टेट असेंबलीज और लोकल बॉडीज का एक साथ करो, 1, 2 एंड 3. तो साइमल्टेनियस इलेक्शन मतलब लोकसभा, स्टेट असेंबलीज, लोकल बॉडीज, ठीक है. अब आर्टिकल 368, जितने आर्टिकल मेंशन है हमें पता होने चाहिए. ये डिमांड क्या है? पहले कांग्रेस के टाइम में स्टार्टिंग में ऐसे होता था, फिर अब ऐसे हुआ, इतना इसका हमें जरूरत नहीं है. कौन कब क्या बोला, लॉ कमीशन कब क्या बोल रहा है, इतना वर्ड टू वर्ड नहीं जानना. अब कॉमन इलेक्शन में क्या होगा? पहला इशू, पैसा बचेगा, कॉस्ट ऑफ इलेक्शन कम होगा. दूसरा इशू, आपका लॉ एंड ऑर्डर का इशू स्टेबल रहेगा, ठीक है. आप देखिए, और उसके बाद से आता है आपका थर्ड इशू, ह्यूमन रिसोर्स जो रहता है आपका वो सही रहेगा, ठीक है. थर्ड इशू देखिए, थर्ड इशू ये है डेवलपमेंट कोड ऑफ कंडक्ट, लॉन्गर पीरियड स्टॉपेज, इतना इसमें यही है कि आपका जो नेशनल इशू है वो एड्रेस होगा, ठीक है. फोर्थ आप देखिए, मनी जो है रोल, मनी का रोल इलेक्शन में वो थोड़ा कम हो जाएगा, ठीक है. फिफ्थ आप देखिए, इलेक्टोरल गेन्स वन नेशन वाले इलेक्शन प्लान होगा, तो उससे इलेक्टोरल एजेंडा जो आपका नेशनल लेवल का ही चलेगा, ठीक है. और आपके आप लोग जो कोई भी एक गांव में भी कोई बच्चा रह रहा है वो वोट करेगा नेशनल लेवल का सोच के, अपने गाँव का अकेले का सोच कर नहीं करेगा, ठीक है. अब आप देखिए कौन कौन से इशूज़ है जो साइमल्टेनियस इलेक्शन के अगेंस्ट है. सबसे पहला है कि फेडरल स्पिरिट ये नहीं है, फेडरलिज्म को नहीं फेवर कर रहा है. ये तो साफ बता रहा है यूनियन होना चाहिए, क्योंकि सिंगल
ये यूनिटरी हो रहा है, तो यूनियन के फेवर में जा रहा है, फेडरल स्पिरिट के अगेंस्ट है। ठीक है, यहाँ पे जैसे हमने ऊपर बताया कि लोकल और रीजनल जो इश्यूज हैं वो आपके ख़त्म हो जाएंगे। तो जब लोकल रीजनल इश्यूज ख़त्म हो जाएंगे और सब लोग देश का सोचेंगे तो गांव कैसे डेवलप होंगे, तो एक ये इशू आ जा रहा है। आप देखिए थर्ड, तो लार्ज स्केल परचेस ऑफ EVM VVPAT मशीन्स ये सब लगेगा, तो पैसा तो खर्च होना ही है। अब आप बोलेंगे वन टाइम इलेक्शन में खर्च होगा, तो ठीक है वन टाइम में खर्च होगा, पर होगा पैसा तो लगना ही है, रुपया ज़्यादा खर्च होगा। फोर्थ, आप देखिए क्या है इसमें, कंपेरेटिवली हाईर परसेंटेज ऑफ वोटिंग इन स्टेट, कि ये है कि नेशनल लेवल पे वोटिंग कम पड़ती है और रीजनल लेवल पे वोटिंग ज़्यादा पड़ती है, तो कहीं ऐसा ना हो कि वोट डालने ही कम लोग आए, तो ये भी एक चीज़ है। लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज क्या है, ये जितने भी आर्टिकल्स हैं आप देख रहे हैं ये सारे आर्टिकल्स पता होने चाहिए, इसको नेट पे आपके पास बेयर एक्ट है उसमें आप देखिए, इन सारे आर्टिकल्स में अमेंडमेंट करना पड़ेगा। ठीक है, ये सारे आर्टिकल्स आपके इलेक्शन से रिलेटेड है, इसमें अमेंडमेंट करनी पड़ेंगी आप लोगों को। और इशू क्या आ रहा है, ये जो अमेंडमेंट करनी पड़ेंगी, ये 2/3 प्रेजेंट एंड वोटिंग सबसे हार्ड वाला तो है ही है, प्लस 50% ऑफ स्टेट भी है, तो बहुत ये आसानी से नहीं होने वाला, सिंपल सी बात ये है। और एक इशू ये है कि जो लोकल गवर्नमेंट है आपका स्टेट सब्जेक्ट है, लोकल गवर्नमेंट है स्टेट सब्जेक्ट है, सबका अपना पंचायती राज म्यूनसिपल एक्ट का अपना अपना, सबका सारे स्टेट्स का डिफरेंट एक्ट है, तो इतने 56 सेट ऑफ लीगल प्रोविजंस को अमेंडमेंट करना पड़ेगा, तो फिर से जो बहुत इजी नहीं होगा। तभी क्या है, अभी तो ठीक है जो चल रहा है वो चले, इस बार फोकस करो लोकसभा पे और बाकी उसके ऊपर स्टडी करते रहा जाए क्या हो रहा है। ज़्यादा से ज़्यादा स्टेट असेंबलीज वालों को मर्ज करने की बात की जाए, बस इस आर्टिकल में इतना ही था। पूरे हमें सारी चीज़ें पता होना चाहिए मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से और आंसर राइटिंग पॉइंट ऑफ व्यू से, ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सो थैंक यू गाइज, प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स। थैंक यू।